मुंह में छालों के बनने का अमल मौसम गर्मा में ज़्यादा देखने में आता है न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के मुताबिक ये छाले किसी भी उम्र के अफराद के मुंह में बन सकते हैं अक्सर और बेशतर छालों की शिकायत बुखार होने के दौरान या जिसम में किसी वायरस के ख़िलाफ़ लड़ने के नतीजे में सामने आती है इस हवाले से माह्रन के मुताबिक इन छालों के बनने की ता हाल कोई असल वजह सामने नहीं आ सकी मगर ये एक मफरूज़ा है कि रगड़ कर ब्रश करने मसालेदार ग़ाएँ खाने हर मूज में तब्दीली या जहनी तनाव वगैरह के सबब ये छाले मुँह में बन सकते हैं मुँह में छालों और इनके दर्द से तो हर इंसान वाकिफ़ है जबकि इन छालों के सबब ना सही से खाना खाया जाता है और ना ही कुछ ठंडा गर्म पिया जाता है इन छालों से छुटकारा हासिल करने के लिए चंद आजमूदा चीज़ों का इस्तेमाल किया जा सकता है तबी माह के मुताबिक इनके ठीक होने का दुरानिया छः से आठ दिन होता है मुंह में बनने वाले छालों को जल्द ठीक करने के लिए चंद घरेलू टोटके मंदरजा जैल हैं जिन में से पहले नंबर पर एलोवेरा का इस्तेमाल एलोवेरा जेल मुंह के छालों के इलाज के लिए बेहतरीन करार दिया जाता है एलोवेरा जेल का इस्तेमाल मुंह के छालों या जख्मों को ठीक करने का अमल तेज़ कर देता है जबकि दर्द में भी कमी लाता है एलोवेरा जेल की मतलूबा मकदार मुंह के छालों में लगाएं इस अमल को दो तीन दिन दोहराएं। दूसरे नंबर पर है टी बैग्स छालों के इलाज के लिए इस्तेमालशुदा टी बैग को पाँच मिनट तक छालों पर लगाएं इस अमल से दर्द में कमी महसूस होगी और छाले जल्द ठीक होंगे तीसरे नंबर पर बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा तेजाबी कैफियत एसिडिटी को मामूल पर लाती है जो कि मुंह के छालों का बायस बनते हैं जबकि ये बैक्टीरिया को खत्म करके इन छालों के फौरी इलाज में मदद देता है मीठे सोडे को इस्तेमाल करने के लिए एक चाय के चम्मच बेकिंग सोडा को आधे कप गर्म पानी में मिलाएं और इससे कुलियाँ करें चौथे नंबर पर हाइड्रोजन ऑक्साइड हाइड्रोजन पर ऑक्साइड एक ताकतवर जरासीम कश महलोल करार दिया जाता है इससे मुंह समेत दांतों की भी सफाई की जाती है हाइड्रोजन ऑक्साइड मुंह के चालों या जहम को इन्फेक्शन से बचाता है इस महलोल को माउथवाश की तरह इस्तेमाल करें ता हम हाइड्रोजन ऑक्साइड को निगलने से परहेज़ करें पाँचवें नंबर पर है विटामिन ई विटामिन ई के एक कैप्सूल को काट लें और इसमें से निकलने वाले तेल को मुतासरा हिस्से पर लगाएं। ये तेल छाले पर एक हिफाजती बना देगा जो इसे इन्फेक्शन से तहफ़ देगा जो जल्द ठीक होने में भी मदद देगा छठे नंबर पर है नमकीन पानी नमक मिले पानी से तीन सेकंड तक कुलियां करें ताकि छालों के खत्म होने का अमल तेज़ हो जाए जबकि सोडियम क्लोराइड यानी के नमक पानी में मिलाकर टिश्यू की मदद से छालों पर यह महलोल लगाएं ये सब अमल करने से आपको मुंह के छालों से जल्द अज जल्द निजात मिलेगी मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें